अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। ये देखें लाहौर में इतनी तेज़ बारिश हो रही है। लाहौर में इतनी शदीद गर्मी पड़ने के बाद ये देखिए बारिश हो रही है। इतने दिनों से मैं आपके लिए कोई वीडियो नहीं बना सका क्योंकि मेरी मम्मा की बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो आप सब दुआ करें वो जल्दी ठीक हो जाए। जब वो ठीक हो जाएंगी तो मैं आपके लिए डेली वीडियोस बनाया करूँगा आपके लिए। आप सब मुझे कमेंट्स में बताएं कि आप सब के किस किस घर में बारिश हो रही है इस वक्त। मुझे तो बारिश बहुत अच्छी लगती है, मैं बहुत इंजॉय करता हूँ क्योंकि गर्मी ख़त्म हो जाती है और मौसम अच्छा हो जाता है। ये देखें इतनी तेज़ हो रही है कि हमारा लॉन भी पानी से भरने लगा है अब। चले ठीक है, फिर आपने मेरी मम्मा के लिए दुआ करनी है और मैं आपके लिए नई वीडियो लेके आऊँगा। अल्लाह हाफिज़।